तो आज मम्मी क्या बना रही, तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो गाइस आज मेरे मन में था कि कुछ बनाऊंगा क्योंकि मेरे पेरी पेरी मसाला पड़ा हुआ था और मैं सोचा चलो फ्रेंच फ्राइज बनाते क्योंकि मेरे पेरी पेरी मसाला पड़ा हुआ था। मैं बुआ के घर से लेके आया था, उसको उठा के, बुआ के बहुत सारे थे तो मैं उठा के लाया। तो पहले तो मैंने आलू को धोए, आलू को धोने के बाद फिर मम्मी ने इसको काटे, जैसे फ्रेंच फ्राइज में स्लाइस में काटे, जैसे फ्रेंच फ्राइज होते हैं वैसे काटे। वैसे काटने के बाद फिर हमने रख दिया तेल गर्म होने के लिए। तेल नहीं, इसमें कहते हैं फॉर्चून ऑयल। इसको गर्म होने के लिए रख दिया, उसमें डाल दिया मैदा, देन उसको कर दिया डीप फ्राई। डीप फ्राई करने के बाद उसको एकदम ब्राउनिश कर दिया, जैसे ब्राउन्स होते हैं। उसमें फिर डाला पेरी पेरी मसाला, एक पैकेट में भाई पूरे पूरे, मतलब जैसे स्वाद होता है ना मैकडी के पेरी पेरी फ्राइज। मज़ा आ गया था भाई खा के, ऐसा लगा कि हाँ भाई दुकान से मंगाया भाई, मज़ा आ गया। पेरी पेरी में बस पेरी पेरी मसाला चाहिए तुम्हें, बाकी बन जाएगा तुम्हारा पेरी पेरी फ्राइज भाई। एक नंबर लग रहा था भाई खाने में, एक नंबर।